चकोरी और शरद ससै जनु चेतव चकोरी। श्री रघुनाथ जी की छवि देखकर नेत्र चकित हो गए, निश्चल हो गए। पलकों ने भी गिरना छोड़ दिया। अधिक समय के कारण शरीर विहल बेकाबू हो गया, मानो शरद ऋतु के चंद्रमा को चकोरी बेसुध हुई देख रही हो। लोचन मगराम और आनी और दीने पलक कपाट ये जानी। और जब सिय सकिन प्रेम बस जानी, कहीं न सके कछु मन मुस्कुचानी। नेत्रों के रास्ते भगवान श्री राम जी को हृदय में ला करके चतुर्मणि जानकी जी ने पलकों के किवाड़ लगा दिए। उनमें भगवान राम को अंदर कैद कर लिया, अपने आंखों के अंदर, हृदय में अंदर। अर्थात नेत्र मूंद करके उनका ध्यान करने लगी। जब सखियों ने सीता जी को प्रेम के वश जाना, तब वे मन में सकुचा गई और कुछ कह नहीं सकती थी। लता भवन ते परगटे भे ते लोग के पर्दे को हटाकर निकले हूँ। सोवा से सुभग दो वीरा और नील पीत जल जाब शरीरा। मोर पंख सिर सोहत नीके, गुच बिच बीच कुसम कली के। दोनों सुंदर भाई शोभा की सीमाएं उनके शरीर की आभा नीले और पीले कमल की सी है, और सिर पर सुंदर मोर पंख सुशोभित है। उनके बीच बीच में फूलों की कलियों के गुच्छे लगे हैं। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, बोलो लखन लाल भगवान की जय। बाल तिलक श्रम बिंदु सुहाए, और श्रवण सुभग भूषण छवि छाए। और बिकट बिरकुटी कच घूंगर वारे, नव सरोज लोचन रत्नारे। माथे पर तिलक है, पसीने की बूंदें शोभायान हो रही है, और कानों में सुंदर भूषणों की छवि छाई है। टेढ़ी बॉय है, भगवान के घुंघराले बाल हैं, जो नए लाल कमल के समान रत्नाले। भगवान के बड़े बड़े लाल नेत्र हैं। चारु चुंबक नासिका कपोला, हाथ बिलास लेस मनोमोला। और मुख छवि कहीं न जाए मोहि पाई, और जो बिलो की मुँह बहु काम लजाई। थोड़ी भगवान की नाक और गाल बड़े सुंदर हैं, और हंसी की शोभा मन को मोल ले लेती है। मुख की छवि तो मुझसे कही ही नहीं जाती, जिसे देखकर बहुत से कामदेव लजा रहे हैं। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। और मणिमाल कंबो कल गिरवा, और काम कलब कर भुज बल सीवा। सुमन समेत बाम कर दोना, सांवर कुंवरी सखी सुठी लोना। वक्षस्थल भगवान की छाती मणियों की माला से सजी हुई है। शंख के सदृश भगवान का सुंदर गला है, और कामदेव के हाथी बच्चे की सूंड के समान उतार चढ़ाव वाली कोमल भुजाएं हैं, जो बल की सीमा है। जिसके बाएं हाथ में फूलों सहित दोना है। हे सखी, वह सांवला कुंवर तो बहुत ही सलोना है। केरी कटिपट पीत धर, सुषमाशील निदान रामा, सुषमाशील निदान। और देखी बानु कल भूषण, बिसरा सकिन अपान। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बोलो भाई सब संतन की जय। सिंह की सी पतली लचीली कमर वाले भगवान ने पीत वस्त्र धारण किए हुए हैं, जिनको पीताम्बर कहते हैं। और शोभा और शील के भंडार, सूर्य कुल के भूषण भगवान श्री रामचंद्र जी की देख करके सखियां अपने आप शरीर की सुध भूल गई। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। धरि धीरज एक आलिय स्यानी, और सीता सन बोली गई पानी।
बारी गोरी कर ध्यान करे भूप किशोर देख किन लेहू। एक चतुर सखी धीरज धरकर हाथ पकड़कर सीता जी से बोली, हे गिरिराज, माता पार्वती का ध्यान करो, फिर कर लेना। इस समय राजकुमार क्यों नहीं देख लेती। सकुचि सिय तब नैन उदारे, और सन्मुख दोए रघु सिंध निहारे। नटख सिख देखी राम के शोभा, सुमरि पिता पनु मनु अति क्षोभा। तब सीता जी ने सकुचा करके अपने नेत्र खोले और रौकल की दोनों सिंह अपने पर्वत तक न लखे। जब सीता भयो गहरु सब कहे सविता, पुनियाओ एहि पेरई काली, अस कही मन बीसी एक आली। जब सखियों ने सीता जी को पर्वत प्रेम के वक्त देखा, तब सब भयभीत होकर कहने लगे, बड़ी देर हो गई, अब चलना चाहिए, कल इसी समय फिर आएंगी। ऐसा कहकर एक सखी मन में हंसी। गोड़ गिरा तो निसिय सकुचानी, और बायो विलम्ब मातो बेमानी। और धरि बड़ी धीर रामोर आने, फिर अपने पितु बस ये जाने। सखी की यह रहस्यमयी वाणी सुनकर सीता जी सकुचा गई। देर हो गई है, उन्हें माता का भय लगा। बहुत धीरज धरकर भगवान श्री रामचंद्र जी को हृदय में ले आई और उनके ध्यान करती हुई अपने पिता के अधीन जानकर लौट चली। बोलो जानकी माता की जय, यावर रामचंद्र की जय। देखन में बेहग तरो, फिर आई बारी। हे श्रेष्ठ पर्वतों के राजा, हे हिमाचल की पुत्री पार्वती, आपकी जय हो, आपकी जय हो। कट पर नरे तो सकौत आयत धरऊ सिर, बेटऊ कटिन कले सुसियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। मंगल भवन मंगलहारी, उमा सहित जपो त्रिपुरारी। और दीन दयाल बिरधु संभारी, हरो नाथ मम संकट भारी। इधर तो पुत्र का स्नेह है, उधर वचन प्रतिज्ञा। राजा इसी धर्म संकट में पड़ गए। यदि तुम कर सकते हो तो राजा की आज्ञा सिरोधार्य करो, इनको कठिन कलेशों को मिटाओ। नितरक बैठ कहे कटुबानी, सुनत कठिनता अति अकुलानी। जीव कमान वचन सरनाना, मनौ महीप मृदुलच्छ समाना। कई बेधड़क बैठी ऐसी कड़वी वाणी कह रही है, जिसे सुन करके स्वयं कठोरता भी अत्यंत व्याकुल हो उठी। जीव धनुष है, वचन बहुत से तीर है, और मानो राजा ही कौमन निशाने के समान है। जनु कठोर पनु धरे शरीरो, सिखवाई धनुष विद्या बरबेरो। सब प्रसंग रघुपति सुनाई, बैठे मनु तनु धरे निठराई। इन सारे सात समान के साथ कर मानो स्वयं कठोर पर श्रेष्ठ वीर का शरीर धारण करके धनुष विद्या सीख रहा है। भगवान श्री रघुनाथ जी का सवाल सुना करके वे ऐसी बैठी है मानो निष्ठुरता ही शरीर धारण किए हुए। मानो मुस्काई बानु कुल बानो, रामु सहज आनंद निदानो। बोले वचन विगित सब भूषण, मृदु मंजुल जनु भाग विभूषण। सूर्य कुल के सूर्य स्वाभाविक आनंद निदान भगवान श्री रामचंद्र जी मन में मुस्कुराकर सब दूसरों से रहित ऐसे कोमल और सुंदर वचन बोले जो मानव वाणी के भूषण ही थे। सुनो जननी सोई सुत बड़भागी, जोय पितु मातु वचन अनुरागी। धन्य मातु बितु तोष निहारा, दुर्लभ जननी सकल संसारा। हे माता सुनो, वही पुत्र बड़भागी है जो पिता माता के वचनों का अंडागी पालन करने वाला है।
आज्ञा का पालन कीजिए। द्वारा माता को संतुष्ट करने वाला पुत्र हे जननी सारे संसार में दुर्लभ है। मोने गान मिलन विशेष बन सबई बात हित मोर और तेई में पितु आयत भौरी सम्मत जननी तोरत आवर रामचंद्र की जय पवन सुत हनुमान की जय। बोलो भाई सब संतन की। वन में विशेष रूप से मुनियों का मिलाप होगा जिससे मेरी सभी प्रकार से कल्याण होगा। उसमें भी फिर पिताजी की आज्ञा और हे जननी तुम्हारी सम्मति है। भारत प्राण प्रिय पाव राजो विधि तव विधि मोह तन मुख आजो जो न जाओ बन ऐसो काजा प्रथम गण मोह मूड समाजा। और प्राण प्रिय भरत राज्य पावेंगे। इन सब बातों को देखकर प्रतीत होता है कि आज विधाता सब प्रकार से मुझे सम्मुख मेरे अनुकूल है। ऐसे काम के लिए मैं वन को न जाऊं तो मूर्खों को समाज में सबसे पहले मेरी गिनती करनी चाहिए। सेवाई अरडु कल्प तरु त्यागी परिहारी अमृत ल्यो बेसु मांगे और तेउ ने पाए अत समय शुक्रा चकुआई देख विचार मातु मन माई। जो कल्पवृक्ष को छोड़कर रेड़ की सेवा करते हैं और अमृत त्याग कर विष मांग लेते हैं, अमृत मांगकर विष मांग लेते हैं, हे माता तुम मन में विचार करके देखो वे महामूर्ख भी ऐसा मौका पाकर कभी नहीं चूकेंगे। अम्बो अम्ब एक देख दुख मोहि विशेषे निपट विकल नर नायक देखो। अम्बो एक दुखो मोहि विशेषे निपट विकल नर नायक देखे और थोड़ी बात पितई दुख भारी होती प्रतीत न मोहि में तारी। हे माता सुनो, मुझे एक ही बात का बहुत दुख विशेष रूप से हो रहा है कि वे महाराज व्याकुल देख करके ये थोड़ी सी बात के लिए पिताजी को इतना भारी दुख हो गया। हे माता इस बात पर विश्राम नहीं होता। राहु धीर गुणोदते अगाधो बा मोहिते कछु बड़े अपराधो जाते मोहि ने कैत कुछ राहु मोरी शपथ तोई कह सती बाहु। क्योंकि महाराज तो बड़े धीर और गुणों के अथाह समुद्र है। अवश्य ही मुझसे कोई बड़ा अपराध हो गया है जिसके कारण महाराज मुझसे कुछ नहीं कहते। तुम्हें मेरी सौगंध है माता। सियावर रामचंद्र की जय। हे माता तुम सच सच कहो। सहज तरल रघुवर वचन कोमते कुटिल करि जान रामा कोमति कट कुटिल करि जान चले जोग जल वक्र गति जद पे चललो समान सिया रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। भाई सब संतन प्रभु में श्री भगवान श्री रामचंद्र जी स्वभाव से सीधे वचनों को दुर्बुद्धि के टेढ़ा ही करके जान पड़ती है, जान रही है। जैसे जत भी जल समान ही होता है परंतु जोक में उसमें टेढ़ी चाल से ही चलती है। रहती रानी राम रुक पाई बोली कपट सने जनाई शपथ तुम्हार भरत के आना हेतु ने दूसर में कछु जाना। रानी कई भगवान श्री रामचंद्र जी का रूप पाकर हर्षित हो गई और कपट पूर्ण स्नेह दिखा करके तुम्हारी शपथ भरत की सौगंध है, मुझे राजा के दुख का दूसरा भी कोई कारण विदित नहीं है। तुम्हें अपराध जोग नहीं जाता था जननी जनक बंदो सुखदाता राम सत्य सब जो कछु कहो तुम्हें पितु मातु वचन रथ आओ। तुम अपराध के योग्य नहीं हो, तुमसे माता पिता का अपराध बन पड़े यह संभव ही नहीं है। यदि तुम तो माता पिता और भाइयों को सुख देने वाले हो, हे राम तुम जो कुछ कह रहे हो सब सत्य है। तुम पिता माता के वचनों के पालन में तत्पर हो। और पितई बुझाई कहो बलि सोई चौथे पन जया जसु ने होई तुम सम सुवन सुकृत जे दीने उचित ने तासु निरादर कीने। तुम्हारे
मैं तुम्हारी बलिहारी जाती हूँ। तुम पिता को समझाकर वही बात कहो जिससे चौथेपन में बुढ़ापे में उनका अपयश न हो, और जिससे पुण्य में तुमको जैसे पुत्र दिए हैं उसका दिन रात निरादर करना उचित नहीं है। लागई को मुख वचन शुभ कहते, मग गया दिख तीरथ जैसे, राम मातु बचन सब भाए, जिमि सुर सरिगत सलिल सुहाए। केके के बुरे मुख से वचन कैसे लगते हैं, जैसे मगध देश में गया आदि के तीर्थ श्री राम जी को माता केके के सब वचन ऐसे अच्छे लग रहे हैं। गंगा जी में जाकर के अच्छे बुरे सभी प्रकार के जल शुभ सुंदर हो जाते हैं। गई मोर चारा मई सोमरे निरपरि करवट लेन, रामा सोमरि निरपरि करवट लेन, सचिव राम आगमन कही, विनय तम समय चमकी न सियावर, रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन। इतने में राजा को मूर्छा दूर हो गई। उन्होंने राम का स्मरण करके राम राम कह करके फिर करके करवट ली। मंत्री ने श्री राम जी का आना कहकर समय अनुकूल विनती की। आवन पे अग्नि राम पगुदारे, धरे दिल जो तब नैन उगारे, और सचिव समारी राहु बैठारे, चरण परत निर्भ राम निहारे। तब राजा ने सुना कि रामचंद्र जी पधारे हैं, तो उन्होंने धीरे धर करके अपने नेत्रों को खोला। मंत्री ने संभाल कर राजा को बिठाया। राजा ने श्री रामचंद्र जी को अपने चरणों में पड़ते प्रणाम करते देखा। लिए सन विकल और लाई, गे मनि मनोपन के पेर पाई, राम चित रहो नर नाहु, चला विलोचन बारी परवाहु। समय से व्याकुल होकर के राजा ने भगवान श्री रामचंद्र जी को हृदय से लगा लिया, मानो सांप ने अपनी खोई हुई मणि फिर पाली हो। और राजा दशरथ जी भगवान श्री रामचंद्र जी को देखते ही रह गए। उनके नेत्रों से आंसुओं की जलधारा बह चली। सौ कविवत कचुकाए न पारा, हृदय लगावत बारही बारा, विजय मनाओ राहु मन माही, जे रघुनाथ ने कानन जाई। शौक के विशेष बस होने के कारण राजा कुछ कह नहीं सकते। वे बार बार भगवान श्री रामचंद्र जी को हृदय से लगाते हैं और मन में ब्रह्मा जी को मनाते हैं कि जिससे रघुनाथ जी वन को न जाए। सोमरी महेश कौरी, विनती सुनऊ सदा शिव मोरी, आशुतोष तुम अवडर दानी, आरती हरऊ दीन जनु जानी। फिर महाराजा दशरथ मेरे बाबा इष्ट देव शंकर भगवान महादेव जी का स्मरण करके कहते हैं कि उनसे निहोरा करते हुए कहते हैं, हे सदाशिव आप मेरी विनती सुनिए। आप आशुतोष शीघ्र प्रसन्न होने वाले, अवडर दानी, मुंह मांगा वर देने वाले, डालने वाले हैं। अतः मुझे अपना दीन सेवक जान करके मेरे दुखों को दूर कीजिए। बोले शंकर भगवान की। तुम्हें प्रेरक सबके हृदय, सोमति राम उदेव रामा, सोमति राम उदेव, बचन मोर तज रहे घर, परिहरशील सने सियावर, रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो वही सब संतन की। आप प्रेरक। सत आनंद पद बंद प्रभु, बैठे गुरु पै जाई, रामा बैठे गुरु पै जाई, और चलो तात मुनि कहो तब, लटवा जनक बोलाई, सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। बोलो सतानंद जी महाराज की जय हो। सतानंद के चरणों की वंदना करके भगवान श्री रामचंद्र जी गुरु के पास जा बैठे। तब मुनि ने कहा, हे तात चलो, जनक जी ने बुलावा भेजा है। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय जय राम, जय राम जय
जय गिरवर राज किशोरी, जय महेश मुख चंद्र चकोरी, जय गज बदन गणानन माता, जगत